दोस्तों आज की वीडियो में हम सीलिंग फैन का जो बैरिंग होता है उसको चेंज करेंगे। तो यहाँ पर बैरिंग को चेंज करने से पहले जो पुराना बैरिंग है इसको हम निकालेंगे और इसको निकालने के लिए हम पुलर का इस्तेमाल करेंगे। ये जो पुलर है इसके द्वारा हम 6201 और 6202 दोनों तरह के बैरिंग को निकाल सकते हैं। देखिए किस तरह से पुलर को फिट किया जाता है। तो यहाँ पर जब पुलर फिट हो जाता है तो इसको हम टाइट करते हैं जिससे कि बैरिंग ऊपर खिंच जाता है और आराम से निकल जाता है बिना किसी चोट लगाए। ये देखिए किस तरह से बैरिंग बाहर निकल गया है। इसके बाद ये देखिए ये जो खांचा है बैरिंग का इसको थोड़ा सा साफ़ कर लेंगे क्योंकि इसमें कुछ कचरा है। इसको अच्छे से साफ़ करेंगे। इसके बाद यहाँ पर ये बैरिंग इसमें लगा देंगे, अच्छे से ठोक देंगे। यहाँ पर बैरिंग फिट हो गया है। इसके ऊपर जो सीलिंग फैन का ऊपर का कवर है इसको इस तरह से फिट करेंगे। इसके बाद अंदर वाला रिंग लगा देंगे। देखिए कितनी आसानी से घूम रहा है। तो यहाँ पर थोड़ी सी हम चोट लगा लेंगे क्योंकि बैरिंग इसमें शाफ्ट में लूज आ रहा है, तो इस पर थोड़ी चोट मारेंगे तो बैरिंग फिट हो जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पर फैन को इस तरह से बंद करेंगे। दोस्तों जब फैन को बंद करते हैं तो उसकी फिटिंग बहुत अच्छी आनी चाहिए, यानी कि जो फ़ैन है वो फ्री घूमना चाहिए, जाम नहीं होना चाहिए। यहाँ पर इसके जो कनेक्शन है हम यहाँ पर कनेक्शन की जो वायर है यहाँ से निकाल के इसको कनेक्शन इसके करेंगे। इसमें कंडेंसर लगाएंगे। तो पहले इसको अच्छे से फिट करेंगे कि फ़ैन जाम नहीं होना चाहिए। अगर टाइट चलेगा तो वो जल सकता है। तो इस तरह से देखिए एकदम फ्री घूम रहा है। तो इसकी फिटिंग बहुत अच्छी तरह से हो गई है। दोस्तों इस चैनल पर आप डिश और इलेक्ट्रिकल से जुड़ी वीडियो देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए हम आज की वीडियो में बैरिंग को फिट कर रहे हैं सीलिंग फैन के। तो यहाँ पर इसके अब हम कनेक्शन करेंगे। इसमें एक कंडेंसर लगाएंगे 2.5 MFT का। तो दोस्तों इसमें दो कलर के तार हैं, रेड और ब्लैक। तो यहाँ पर एक रेड तार को एक ब्लैक में जोड़ देंगे। उसके बाद जो दो बाकी बचेंगे रेड और ब्लैक, उनमें दोनों में कंडेंसर लगाएंगे और हम सप्लाई रेड वायर पर देंगे न्यूट्रल फेस की। तो ये देखिए हमने लगा लिया है। इसके बाद हम इसको टेस्ट करेंगे। तो ये देखिए ये फ़ैन बहुत ही अच्छी तरह से अब घूम जाएगा। ये देखिए कितने आसान